मोमोज, जो कि छोटे बड़े सभी पसंद करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें एंड डू प्रेस द बेल आइकन फॉर एवरी नोटिफिकेशन। तो चलो शुरू करते हैं। मॉम, लेट्स स्टार्ट नाउ। हेलो फ्रेंड्स, मोमोज बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका डो लगाएंगे। उसके लिए क्या क्या चाहिए होगा? उसके लिए हमें चाहिए 1 कप व्हीट फ्लावर, हाफ कप चिल्ड वाटर, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। हम पानी गर्म भी रख सकते हैं, ठंडा ही रखना है? ये चिल्ड होना चाहिए क्योंकि इससे इलास्टिसिटी बढ़ जाती है, बनाने में आसानी रहती है। अब हम इसका डो लगाएंगे, थोड़ा सा टाइट लगाएंगे। टाइट क्यों? ताकि बनाने में थोड़ा इसको आसानी रहे। मम्मा, क्या डो रेडी हो गया है? इट्स रेडी। अब देख सकते हैं ये थोड़ा सा टाइट लगाया है। अब हम इसको क्लिंग फिल्म में रैप करके फ्रिज में रख देंगे 10 से 15 मिनट तक। जितने में हमारा डो ठंडा हो रहा है उतने में हम इसकी फिलिंग और चटनी तैयार कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसमें हमने 1 से 2 टेबलस्पून बटर लिया है। बटर मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें 1.5 कप कॉलीफ्लावर डालेंगे। 1.5 कप कैबेज, 1 कप कैरेट, 1/2 कप कैप्सिकम, and keep this in mind, all the vegetables should be chopped. हम तेज आंच पे पकाएंगे। 2 tablespoons chopped garlic, हमने इसमें नमक नहीं ऐड करना है। नमक ऐड करने से इसमें पानी छोड़ जाता है, तो इसलिए हम इसको पहले ऐसे ही सौटे करेंगे तेज आंच पे। इसको हम ज़्यादा सिम पे नहीं करेंगे और ज़्यादा टाइम भी नहीं पकाना है। पानी अब सूख गया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम काली मिर्च डालेंगे, ब्लैक पेपर, स्वाद अनुसार। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो कम डाल लीजिए। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। इसको 2 से 3 मिनट तक तेज आंच पे पका लिया है। अब हम इसको बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे, फिर हम इसमें नमक मिलाएंगे। हम इसको ठंडे होने के लिए रख देते हैं साइड पर। ये तैयार हो गई है। अब हम उसके मोमोज के साथ खाने के लिए चटनी बना लेते हैं। इसके लिए हम 3 से 4 टमाटर लेंगे। ये हम इसकी ऊपर से ऐसे करके इसको काट लेंगे और पीछे ऐसे एक कट लगाएंगे ताकि हमें पील करना इजी हो जाए। सब टमाटोज़ को हम ऐसे ही कर लेंगे। इसको हम ब्लांच के लिए 10 मिनट तक करेंगे, 5 से 10 मिनट, जब तक इसका पील सॉफ्ट ना हो जाए। हमारा मिक्सचर ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और इसे मिला लेंगे। जितने में हमारे टमेटोज ब्लांच होते हैं उतने में हम मोमोज तैयार कर लेते हैं। हमारा जो आटा है, डो है, वो भी ठंडा हो चुका है। हम इसे 30 सेकंड के लिए गूंद लेंगे थोड़ा सा। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयां बना लेंगे। कुछ इस तरह, और फिर इसको साइड पर रख देंगे। अब हम इसको गोला करके थोड़ा सा इसको फ्लैट अप कर लेंगे। इसको हम बहुत पतला बेलेंगे ताकि इसकी स्किन पतली पतली आए और अच्छे से ये पक जाए। अब
अब हम इसकी पतली पतली पूरियां बनाकर रख लेंगे। हमारी पतली पतली पूरियां तैयार हो गई हैं। अब हम आपको बताएंगे कैसे इसमें बनना है। इसमें पहले हम थोड़ा सा फिलिंग ले लेंगे। आप मोमोज को कोई भी शेप दे सकते हैं और आप ये भी दे सकते हैं जो मेरे मॉम दे रहे हैं। बहुत आसान है। इसको पहले ऐसे फोल्ड कर लें, फिर इसको ऐसे प्लीट्स बना लें। आप देख सकते हैं मैंने ऐसे करके इसको ज्वाइन कर दिया है। ये और भी आसान है। इसको आप ऐसे इकट्ठा करके ऐसे भी इसको बना सकते हैं। इसको बहुत ज़्यादा ज्वाइन नहीं करना है, वरना ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। मॉम, क्या आप मुझे ये एक बार फिर से बनाकर दिखा सकते हो? इसको आप ध्यान से देखिए। इसको ऐसे लिया, इसको ऐसे फोल्ड किया, फिर हम इसको ऐसे प्लेट्स डाल देंगे इसमें। बनके तैयार है। वो दूसरा वाला आप एक सेकंड वाला भी दिखा सकते हो। इसको आप ऐसे इकट्ठा करेंगे, पोटली बना लेंगे, जस्ट लाइक अ पोटली। थोड़ी थोड़ी प्लीट्स डाल देंगे साइड्स पे। इसको बहुत ज़्यादा ज्वाइन नहीं करेंगे क्योंकि ये वरना कच्चा रह जाता है, यहाँ से ज्वाइन हो जाता है। हल्का सा करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे टमाटोस ब्लांच हो गए हैं और इन पे क्रैक्स आ गए हैं। अब हम इनको निकालकर इनको हम पील कर लेंगे कुछ इस तरह। ये हमने पील कर लिए हैं। आगे क्या करना है? अब इसको हम रफली चॉप कर लेंगे और ब्लेंडर में डाल लेंगे। ये हमने सोक करी हुई 2 लाल मिर्ची है जो 2 घंटे से हमने सोक करी है, और इसमें 6 से 7 क्लोव्स डाल देंगे गार्लिक की, और ये टमाटोस। अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमने इसको बीट कर लिया है। अब हम इसमें सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालेंगे। ये थोड़ी तीखी होती है क्योंकि इसमें जो सूखी लाल मिर्ची होती है। आप उसको तीखापन कम करने के लिए थोड़ा हनी भी डाल सकते हैं, इससे टेस्ट भी डेवलप हो जाता है इसका। अब हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे। ये देखने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रही है। इसमें आप थोड़ा मेयोनीज मिला के भी खा सकते हैं। थिक करने के लिए हम इसमें मेयोनीज भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं नहीं कर रही हूँ, हमें तीखा पसंद है इसलिए। आप इसमें कोई भी बर्तन ले सकते हैं। हम अब मोमोज को स्टीम करेंगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर में कर सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी भिगोना ले सकते हैं और उसमें पानी डालेंगे। ये हमने ली है एक जो दूध ढकने वाली जाली होती है, वो लिया हमने। हम इसके ऊपर रखेंगे इसको, और जो हमने कैबेज के ऊपर वाले पत्ते हैं उसको फेंकना नहीं होता है। उसको हम क्या करेंगे, अच्छे से धो के छोटे पीसेस में काट के इसके ऊपर लगा लेंगे इस तरह से। पानी को अच्छे से बॉईल होने देंगे और इसका
लिड लगा देंगे। अब हम ये मोमोज इस पे प्लेस कर देंगे। इसको हम 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे। जिस तरह हम इडली को स्टीम करते हैं उतना टाइम इसको भी हम स्टीम कर लेंगे। मम्मा देखने में तो लग रहा है मोमोज तैयार हो गए हैं। ये अब रेडी हो गए हैं। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पक गए हैं और खाने में भी बहुत ध्यान से स्टीम आपके हाथ में ना लग जाए। हमारे मोमोज तैयार हैं। मेरे तो मुंह में पानी आने लग गया। आप भी बनाएं और खाएं।